Good morning, dear students. How are you all? I think you might be fine. So, dear students, today we are going to learn about rocks and minerals. See, in this chapter, you would be able to learn the types of rocks, the importance of minerals, types of minerals, and the ways to conserve our natural resources. So, let's get started with our chapter. See, what is this picture? This picture is about the rocks and minerals. You know, we have three types of rocks: igneous rocks, sedimentary rocks, metamorphic rocks. Now, dear students, we even have the minerals. Like if I talk about coal, petroleum, diamond, these are not the rocks, but they are the minerals. Even gold is a mineral, isn't it? So, you should be knowing about your minerals and about the rocks. Now, dear students, let's talk about the earth's crust. आप लोगों को पता है ना हमारी earth के अंदर different different layers होती हैं. I'll be showing you a picture also of the same. So, in our earth's crust is made up of the different types of rocks and minerals. Minerals are solid, naturally occurring chemical substances present on the earth. They are the building blocks of the rocks, right? Let's have a difference between a rock and a mineral now. Now, bacha, just see to it, whenever I talk about a rock, rock has a definite chemical composition. Lekin minerals are inorganic compounds. Bacha, what do you understand by organic? Organic ka matlab hota hai, jiske andar carbon is available. And inorganic का मतलब जहाँ पे कोई carbon is not available in that. आपके level के लिए अभी तक आपको इतनी ही knowledge, it's clear. Next, जो rocks होते हैं ना, they usually have the same color, right? But minerals के अंदर the color is not the same. Usually they have a shape. Rocks की एक particular shape होती है, लेकिन minerals की कोई भी एक definite shape नहीं होती है. There are not the fossils. Fossils का मतलब समझते हो? No fossils मतलब like dead of, you could be saying about the animals का dead, या अगर आप उनकी कोई bones हो गए, या अगर आप उनको देखो कोई leaves हो गए, तो इसके अंदर rocks के अंदर ये सब कुछ नहीं आता, right? Sometimes you have the fossils in the minerals, like coal under heat and pressure, it is particularly a mineral. So it is made up of some minerals. उल्टा जो rocks होते हैं ना, वो कुछ minerals से भी बने होते हैं. Now बच्चे, let's see what is a common between a rock and a mineral. बच्चे, both are solid. ये दोनों ही क्या है? Solid हैं. और ये दोनों ही naturally occurring हैं. They occur naturally on our earth, right? Let's differentiate it through this way also. A rock is consolidated mixture of one or more minerals. बच्चे, आपको पता है जो rock होता है, it is a mixture of one or two minerals. Example, granite and basalt. तो granite के अंदर we would be just checking it out कि कौन कौन से minerals बनकर granite बनाते हैं और basalt भी किस तरीके से बनता है. Now we talk about, in some cases a pure mineral may also be classified as a rock. Let's see the minerals now. A mineral must satisfy the following conditions. They occur in nature, yes. They are inorganic. मैंने आपको बताया था inorganic का मतलब absence of carbon. They are solid, solid होते हैं. They definite chemical composition होती है इनके अंदर and definite molecular structure होता है minerals में, right? Now बच्चे, let's move ahead. The rocks के बारे में पढ़ते हैं. Rocks, however, are naturally formed solids that are made up of one or more minerals. ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो rocks होते हैं वो एक या दो minerals से भी बने होते हैं. Some rocks are made up of only one mineral, while some are made up of more than one minerals together. Is that clear? बच्चे, कई rocks तो ना सिर्फ एक mineral के बने होते हैं और कई rocks तो दो या तीन minerals से भी बनते हैं. So now बच्चे, let's see to it. On the basis of this, अब हमारे पास तीन तरह के rocks हो गए. कौन कौन से? एक हो गया igneous rock, एक हो गया sedimentary rock और एक हो गया metamorphic rock. Let's see these type of the rocks in detail now. Bache, when I talk about a metamorphic rock, igneous rock and sedimentary rock, it should be clear to you, a closer view. So igneous rocks are created when magma cools and becomes
हार्ट, इज दैट क्लियर? अब अच्छे मैग्मा आपको पता है क्या होता है, जब वॉल्केनो इरप्ट होता है तो उसके अंदर से हॉट लावा आता है, तो जो हॉट लावा होता है कुछ तो अर्थ के अंदर ही रह जाता है और कुछ जो बाहर आ जाता है। अर्थ के अंदर भी जब वो कूल होता है तो वो रॉक्स बन जाते हैं, वो भी इग्नियस रॉक्स हैं, और जो बाहर फ्लो हो जाता है वो भी जब जल्दी से ठंडा हो जाता है इट बिकम्स अ रॉक। एंड मैग्मा के कूल होने के कारण से जो रॉक्स बनते हैं वी कॉल देम द इग्नियस रॉक्स, राइट? लेट्स टॉक अबाउट द मेटामॉर्फिक रॉक्स नाउ। बच्चे व्हेन आई टॉक अबाउट अ मेटामॉर्फिक रॉक, दे आर फॉर्म्ड व्हेन द मिनरल्स इन द रॉक्स एंड आर चेंज्ड अंडरग्राउंड बाय हीट एंड प्रेशर। जो मिनरल्स हमारे अर्थ के अंदर होते हैं ना, जो वो हीट एंड प्रेशर के कारण से चेंज हो जाते हैं, देन वी हैव द मेटामॉर्फिक रॉक्स। इज दैट क्लियर? नेक्स्ट इज अ सेडिमेंट्री। बच्चे सेडिमेंट्री रॉक्स किस वर्ड से बना है? सेडिमेंट। सो दिस सेडिमेंट का मतलब क्या होता है कि जो छोटे छोटे सैंड के पार्टिकल्स हैं, छोटे छोटे क्ले के पार्टिकल्स हैं, अंडर द कंडीशंस ऑफ हीट एंड प्रेशर कहीं सी के नीचे सेटल हो गए, कहीं पे ये जाकर जब सेडिमेंट सेटल हो जाते हैं तो जो रॉक्स हमारे को मिलते हैं दैट इज नोन एज अ सेडिमेंट्री रॉक्स। इज दैट क्लियर? सो आर यू क्लियर हाउ मेनी टाइप्स ऑफ रॉक्स आर देयर? यस, मेटामॉर्फिक रॉक्स, इग्नियस रॉक्स, सेडिमेंट्री रॉक्स। नाउ बच्चे वी पीपल आर गोइंग टू टॉक अबाउट द इग्नियस रॉक्स इन डिटेल। इग्नियस रॉक्स आर मेड बाय द सॉलिडिफिकेशन ऑफ वॉल्केनो इरप्शंस। आपको पता है वॉल्केनो इरप्ट करता है, जो वॉल्केनो इरप्ट करता है बच्चे उसके बाहर क्या निकलता है? मैग्मा, लावा। इज दैट क्लियर? एंड दीज आर द फर्स्ट रॉक्स टू बी फॉर्म्ड ऑन अर्थ। डू रिमेंबर कौन से फर्स्ट रॉक्स होते हैं टू बी फॉर्म्ड ऑन अर्थ? दे आर द इग्नियस रॉक्स बिकॉज दे आर फॉर्म्ड बाय द मैग्मा। नाउ बच्चे हाउ आर इग्नियस रॉक्स फॉर्म्ड? हम किस तरीके से इग्नियस रॉक्स को फॉर्म करेंगे? लेट्स सी टू इट। सो बच्चे मैग्मा इज अ हॉट मोल्टन मटीरियल, बहुत हॉट मोल्टन मटीरियल होता है जो कि अर्थ के बहुत इंटीरियर के अंदर फाइंड होता है, अर्थ के इनसाइड पे फाइंड होता है। जब अर्थ के अंदर प्रेशर बहुत हाई हो जाता है बच्चे, देन दिस मैग्मा कम्स आउट ऑफ अ होल फ्रॉम अ वॉल्केनो। इज दैट क्लियर? जब ये मैग्मा इरप्ट हो जाता है, बाहर आ जाता है, एंड देन इट स्टार्ट्स कूलिंग। जब ये ठंडा होना शुरू करता है ऑन द सर्फेस ऑफ अ अर्थ फ्रॉम द वॉल्केनो, जब ये इरप्ट हुआ था, तो यहाँ पर ये कूल होकर कौन से रॉक्स बनाता है? इग्नियस रॉक्स। सो ऑलवेज रिमेंबर इग्नियस रॉक्स कैसे फॉर्म्ड होते हैं? फ्रॉम द मैग्मा दैट इज कमिंग आउट ऑफ अ वॉल्केनो। जो वॉल्केनो इरप्ट करती है और जो मैग्मा बाहर निकलता है, जब वो कूल हो जाता है, ठंडा हो जाता है, तब जो रॉक्स बनते हैं दैट आर नोन एज इग्नियस रॉक्स। इज दैट क्लियर? बच्चे व्हेन द मैग्मा रीचेस द सर्फेस ऑफ द अर्थ इट इज कॉल्ड लावा। हम उसको क्या बोलते हैं? लावा। जब मैग्मा हॉट मोल्टन मटेरियल्स अर्थ के अंदर से बाहर आते हैं तो जो चीज़ बाहर आ रही है वी कॉल इट लावा। सो दिस लावा आफ्टर कूलिंग लीड्स टू द फॉर्मेशन ऑफ इग्नियस रॉक्स। ये किसको फॉर्म करते हैं? इग्नियस रॉक्स। सो बच्चे लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड, देर आर थ्री टाइप्स ऑफ द इग्नियस रॉक्स। लेट्स सी टू इट कौन कौन से हैं। वील बी डूइंग दैट इन डिटेल। फर्स्ट सी इट विद द हेल्प ऑफ दिस पिक्चर। ये देखो अर्थ के अंदर मैग्मा चैम्बर, राइट, थ्रू अ वॉल्केनो, बिकॉज बहुत हीट और प्रेशर हो गई, अब थ्रू अ वॉल्केनो इट इज़ कमिंग आउट। अब जब ये बाहर आ रहा है बच्चे इट इज़ लावा, एंड ऑन कूलिंग डाउन दिस बिकम्स द इग्नियस रॉक्स। इज दैट क्लियर? कई बार कुछ मैग्मा ना यहाँ से लीक कर अर्थ के अंदर भी जाकर सेटल हो जाता है, और जो अर्थ के अंदर सेटल हो जाता है बच्चे हॉट मैग्मा, और वो जब कूल होता है लावा, तो दैट इज़ अ इंटरनल इग्नियस रॉक्स। और जो लावा बाहर, जो मैग्मा गर्म होकर बाहर निकल जाता है इन द फॉर्म ऑफ अ लावा आउटसाइड द वॉल्केनो, जब वो ठंडे होते हैं उनको बोलते हैं एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। मतलब एक्सट्रूसिव मीन्स बाहर वाले, बाहर जो सेटल हो जाते हैं वो इग्नियस रॉक्स। ये बहुत जल्दी ठंडे हो जाते हैं। इज दैट क्लियर? सो आई होप विद दिस पिक्चर आपको क्लियर हो गया होगा कि मैग्मा इनसाइड द अर्थ, राइट, अब बहुत इंटीरियर ऑफ अर्थ के अंदर बहुत हॉट एंड प्रेशर हो जाता है जब, तो वॉल्केनो इरप्ट करती है,
वॉल्केनो इरप्ट कर जब बच्चे लावा बाहर आता है, जब वो ठंडा हो जाता है, तो हम कौन से रॉक्स को फॉर्म करते हैं? वी फॉर्म द इग्नियस रॉक्स. इज दैट क्लियर? विच टाइप ऑफ रॉक आर यू फॉर्मिंग? इग्नियस रॉक्स यू आर फॉर्मिंग. एंड वन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चे, कि ये जो इग्नियस रॉक्स होते हैं ना, दे आर द फर्स्ट रॉक्स फॉर्म्ड ऑन द अर्थ. राइट नाउ लेट्स टॉक अबाउट द टाइप्स ऑफ द इग्नियस रॉक्स. फर्स्ट टाइप इज ग्रेनाइट. बच्चे आपको पता है जो ग्रेनाइट होता है वो लाइट कलर्ड इग्नियस रॉक है. इट इज़ फॉर्म्ड व्हेन मैग्मा कूल्स डाउन बीनेथ द अर्थ सर्फेस. बच्चे जब मैग्मा कूल हो जाता है अर्थ सर्फेस के अंदर, तब जो रॉक फॉर्म्ड होता है दैट इज नोन एज ग्रेनाइट. इज दैट क्लियर? रिमेंबर ग्रेनाइट इज फॉर्म्ड आफ्टर द मैग्मा कूल्स इनसाइड द अर्थ सर्फेस, अर्थ सर्फेस के अंदर. इज दैट क्लियर? मैंने बताया था ना मैग्मा दो जगह पे कूल हो सकता है, इनसाइड एंड आउटसाइड द अर्थ. जब मैग्मा इनसाइड द अर्थ थोड़ा सा स्लिप कर कूल हो जाता है, तब जो रॉक बनता है दैट रॉक इज नोन एज एन एज अ ग्रेनाइट. इज दैट क्लियर? ना बच्चे ग्रेनाइट इज कम्पोज मेनली ऑफ माइका. ग्रेनाइट के अंदर तीन तरह के मिनरल्स हैं, माइका, क्वार्ट्ज एंड फेल्डस्पार. डू रिमेंबर कौन कौन से मिनरल्स हैं? आई रिपीट इट, इट इज कंटेनिंग माइका, इट इज कंटेनिंग क्वार्ट्ज, इट इज कंटेनिंग फेल्डस्पार. मैंने अंडरलाइन किया है. इज दैट क्लियर? ना बच्चे जो सी टू है, यूजुअली द ग्रेनाइट इज रेड, पिंक, ग्रे और वाइट अपेरेंस with dark mineral grains visible throughout the rock. अब अगर कहीं पे भी ग्रेनाइट लगे, अगर आप इस पिक्चर को भी ध्यान से देखो, देखो इसके अंदर से कुछ ना कुछ मिनरल्स हमारे को विजिबल हो रही. इज दैट क्लियर? एंड बच्चे वन पॉइंट, ग्रेनाइट इज बेस्ट नोन एंड मोस्ट कॉमन इग्नियस रॉक फाउंड ऑन द अर्थ. इट इज़ अ वेरी हार्ड रॉक, बहुत हार्ड है ये, एंड जनरली यूज फॉर मेकिंग स्टेयर केसेस, स्टैचूज, फ्लोरिंग ऑफ द हाउसेस. इज दैट क्लियर? हम घर की फ्लोरिंग में इसको यूज़ करते हैं. नाउ बच्चे लेट्स टॉक अबाउट द नेक्स्ट फॉर्म एंड विच इज़ द नेक्स्ट वन, प्यूमिस. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय प्यूमिस? नाउ इट इज़ अ लाइट कलर्ड एंड एक्सट्रीमली पोरस. पोरस का मतलब क्या होता है? जिसमें हल्के हल्के छेद होते हैं, लाइट होता है. इज दैट क्लियर? विच इज फॉर्म ड्यूरिंग एक्सप्लोजिव वॉल्केनो इरप्शंस. वॉट इज एक्सप्लोजिव? एकदम जब लावा बर्स्ट होता है दैट इज एक्सप्लोजिव. उससे जो दूर जाकर रॉक्स गिरते हैं ऑन कूलिंग डाउन, दे आर द प्यूमिस. बहुत लाइट होते हैं. इज दैट क्लियर? द होल्स प्रेजेंट इन द रॉक आर बिकॉज ऑफ द ग्रीस गैसेस ट्रैप्ड इनसाइड. अब बच्चे यहाँ पर इसके अंदर होल्स हैं. आपको पता है होल्स क्यों हैं? क्योंकि इसके अंदर गैसेस ट्रैप्ड हैं. व्हेन मैग्मा इज क्विकली कूल्ड, द रॉक इज सो लाइट दैट इट कैन इवन फ्लोट ऑन वाटर. आपको पता है ये रॉक वाटर के ऊपर भी फ्लोट कर सकता है. एंड प्यूमिस इज यूज एज अ डेकोरेटिव रॉक. इट इज ऑल्सो यूज टू पॉलिश द फ्लोर्स. पाउडर्ड प्यूमिस इज यूज बाय द डेंटिस्ट टू पॉलिश योर टीथ. सी टू इट, जब प्यूमिस को हम लोग ग्राइंड कर देते हैं तो डेंटिस्ट इसको आपकी टीथ को पॉलिश करने में हेल्प करते हैं. इज दैट क्लियर? सो बच्चे डू रिमेंबर, प्यूमिस वॉल्केनो इरप्शंस के थ्रू, अचानक जब वॉल्केनो इरप्ट करता है जो रॉक्स बनते हैं दैट इज पर्टिकुलरली प्यूमिस. इसके अंदर होल्स होल्स होते हैं, पोरस होता है और ये बहुत लाइट होता है एंड इट कैन इवन फ्लोट ऑन वाटर. रिमेंबर इट इज़ अ डेकोरेटिव रॉक. कई लोग तो इसको घर में रखते हैं, लेकिन कई लोग इसको फ्लोर्स को पॉलिश करने के लिए भी, जब हम कहते हैं ना कि हमने मार्बल की पॉलिश करनी है, ग्रेनाइट पॉलिश करना है, तब उस समय हम प्यूमिक स्टोन्स का यूज़ करते हैं. राइट? और जो पाउडर्ड प्यूमिस होता है इट इज़ यूज्ड बाय डेंटिस्ट आल्सो टू क्लियर आर टीथ. राइट? क्लीन आर टीथ, सॉरी. नाउ बच्चे द लास्ट, लास्ट इज बसाल्ट. यू नो बसाल्ट, इट इज फॉर्म्ड व्हेन द लावा कूल्स क्विकली एंड देन हार्डन्स. जब लावा बहुत जल्दी से कूल हो जाता है और फिर हार्डन हो जाता है ना, तब बसाल्ट इज फॉर्म्ड. इट इज़ अ डार्क कलर्ड वॉल्केनिक रॉक. ये बहुत डार्क कलर का होता है और इसके बड़ी शार्प एजेस होती हैं. Basalt is dark in color because of the higher content of iron and magnesium. So remember, यहाँ पर अब आपके पास कितने minerals हैं? You have two minerals. One is iron and other is magnesium. Is that clear? Basalt is present in the bed of oceans. Is that clear? Oceans के अंदर we find basalt here. It is made up of the minerals feldspar and pyroxene.
Basalt is used in the construction of buildings and it is also found on the surface of Moon and Mars. Wow, interesting. जो basalt है वैसे तो ये oceans की layer के ऊपर, bed of oceans के ऊपर मिलता है, मतलब जहाँ ocean ख़त्म होते हैं ocean bed आ जाता है ना, वहाँ पर you find it. लेकिन basalt को हम लोग और भी चीज़ों के लिए use करते हैं, for the construction of buildings and even very interesting fact, मून और मार्स के ऊपर भी. रिमेंबर ना, मार्स इज अ रेड प्लैनेट, सो मून के ऊपर और मार्स के ऊपर भी हमारे को बसाल्ट मिलता है. इज दैट क्लियर? सो बच्चे, दिस वाज ऑल अबाउट द इग्नियस रॉक्स. नाउ टुमारो वी विल बी स्टार्टिंग विद द सेडिमेंट्री रॉक्स. सो मीट यू टुमारो. बाय.